नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जित सिरप के बारे में। जित सिरप के जनरल इन्फॉर्मेशन, इसके बेनिफिट्स में तो कहाँ इस्तेमाल करते हैं और मैकेनिज्म ये हमारे बॉडी में किस तरह से काम करता है और फिर इसके साइड इफेक्ट वन बाय वन सारी चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं जो जित सिरप है इसमें जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स है वे कौन कौन से हमें देखने को मिलता है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसमें हमें देखने को मिलता है डाइफेरम हाइड्रामाइन जो 10 mg होता है, साथ में इमोनियम क्लोराइड जो 100 mg होता है और उसके साथ हमें देखने को मिलता है सोडियम सिट्रेट जो 60 mg होता है। ये जो जित सिरप है ये 100 ml का होता है जिसे एलेम्बिक कंपनी बनाती है। बात करेंगे इसके बेनिफिट्स के बारे में। जो जित सिरप है जो 100 ml का जो है ये सिरप, ये जिस क्लास ऑफ मेडिकेशन से बिलोंग करता है उसे हम लोग बोलते हैं एंटी हिस्टामिन या एंटी एलर्जिक। इसका हम लोग प्राइमरी यूज करते हैं एलर्जी सिम्टम को दूर करने में। जैसे एलर्जी में जैसे बात करेंगे स्नीजिंग का, किसी को छींक आ रहा है, आँख से पानी आ रहा है, नाक से पानी आ रहा है, उसे कफ है और उसके थ्रोट में इन्फेक्शन है, लगता है कुछ अटका हुआ है, तो इस सब सिम्टम में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। साथ में ये जो ड्रग है इसका इस्तेमाल किया जाता है स्लीप को इंड्यूस करने के लिए। मतलब किसी को नींद नहीं आ रही है तो उसमें भी इसका इस्तेमाल लोग करते हैं। मतलब इसका माइनर रोल है इस सब चीज़ों में। इसका सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल है वो करते हैं रिलीफ ऑफ कफ, मतलब बलगम वाले कफ में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। यदि कफ करते समय आपके मुंह से बलगम आता है तो उसमें ये काफ़ी कारगर है। बात करते हैं इसके मैकेनिज्म का। जो इसमें 3 कंपोनेंट हमें देखने को मिलते हैं, ये तीनों कंपोनेंट के क्या क्या इंडिविजुअल फंक्शन है। जो इसमें मेन कंपोनेंट है वो है डाइफेनहाइड्रामाइड। ये क्या करता है कि एक तरह का ये ब्लॉकिंग एजेंट है जो हिस्टामिन को ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से जो नेचुरल सब्सटेंस है एसिटाइल कोलिन ये ब्लॉक हो जाता है और हमें एलर्जी से रिलीफ मिलती है। जो इसमें सेकेंड कंपोनेंट है वो है एमोनियम क्लोराइड। एमोनियम क्लोराइड क्या करता है कि म्यूकस के प्रोडक्शन को कम कर देता है, जिसके वजह से जो नाक जम जाता है वो वाला सिम्टम ख़त्म हो जाता है। जो इसमें थर्ड कंपोनेंट है सोडियम सिट्रेट, ये एक तरह का मुकोलाइटिक है। मुकोलाइटिक मतलब जो म्यूकस होता है, इससे हमारा नाक जम जाता है, उस म्यूकस को ये तोड़ देता है और जो हमारे जब बलगम जो निकलता है, कफ जो निकलता है, उसे वो तोड़ देता है, जिसके वजह से जो कफ है वो आसानी से निकल जाता है, अटकता नहीं है हमारे गले में। ये पूरी मैकेनिज्म थी जित सिरप के बारे में। अब समझेंगे इससे होने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। जैसे स्लिपनेस हो सकता है, इम्पेयर्ड कोऑर्डिनेशन हो सकता है, स्टमक्स में पेन हो सकता है, डिजीनेस हो सकता है, सर दर्द हो सकता है और जो म्यूकस है उसका जो सिक्रीशन है वो इंक्रीज हो सकता है। तो ये सारे सिम्टम हमें देखने को मिल सकते हैं। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यदि इस मेडिसिन के बारे में और भी जानकारी आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दें या नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई मेडिसिन के साथ, एक नई हेल्थ टिप के साथ।